السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صلوات الله عليه وسلم. گزارش ایک مرتبہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر خطیب اکبر جناب مولانا مرزا محمد اطہر صاحب قبلہ اعلی اللہ مقامہ کی روح کو ایصال ثواب فرما دیجیے. اس سے قبل جو درگاہ میں مجلس ہوئی، اس میں بھی اسی آئے کریمہ کو عنوان بیان قرار دیا تھا کہ جس میں علم اور عالم کی اہمیت کا اعلان قرآن مجید کے ذریعے ہو رہا ہے، اور بطور سوال ایک بہت بڑی سچائی اور ایک بہت بڑی حقیقت کو قرآن مجید بیان فرما رہا ہے. اے رسول، کہہ دیجئے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ تو قدرت یہ بتانا چاہتی ہے کہ کبھی یہ تصور بھی نہ کرنا کہ عالم و جاہل برابر ہو سکتے ہیں. جو علم کا مرتبہ ہے، جو عالم کا مرتبہ ہے، وہ بے انتہا بلند اور بے انتہا عظیم مرتبہ ہے. اسلام میں نے عرض کیا تھا، اسلام میں سب سے بڑا کمال کمال علم ہے، اور سب سے بڑی عبادت تحصیل علم ہے. اسی لیے انبیاء کو جو منتخب کیا گیا، رسولوں کو جو منتخب کیا گیا، وہ علم کی بنیاد کے اوپر ان کو منتخب کیا گیا. اسلام میں جاہلوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اسلام دین علم ہے، اسلام دین عقل ہے، اسلام دین علم ہے. اب ظاہر ہے کہ سنجیدہ موضوع ہے، ایک بہت ہی عظیم شخصیت کے سارے ثواب کی مجلس ہے، جو علم میں بھی بلند مرتبہ فائز اور خطابت تو خیر ایک بے مثال کی حیثیت رہی ہے، تو ظاہر ہے کہ ایک سنجیدہ موضوع ہے جو آپ کے سامنے پیش کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ اسلام میں علم کی بے انتہا اور بے اندازہ اہمیت ہے. اس کے لیے ایک چیز آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، ڈائریکٹ سے اشارہ ہی ہو سکتا ہے اور بہت زیادہ وضاحت ہی گنجائش نہیں ہے. جو دوسرے مذاہب ہیں، بہت توجہ چاہتا ہوں، جو دوسرے مذاہب ہیں ان میں آپ کو یہ انداز ملے گا کہ مذہبی طور پر جو سب سے بلند طبقہ ہے، صرف اسے علم حاصل کرنے کی اجازت ہے. اس کے علاوہ سماج کے جتنے بھی طبقے ہیں، کسی کو بھی علم حاصل کرنے کی مذہبی طور پر اجازت نہیں ہے. لفظوں پر توجہ رہے، مذہبی طور پر ان کے مذہب کے لحاظ سے، ان کے مذہب کے قانون کے لحاظ سے اجازت نہیں ہے. اب نے کہا اشارہ ہی ہو سکتا ہے، تفصیل وضاحت بہت زیادہ نہیں ہو سکتی، کہ جیسا کہ نظریہ موجود ہے کہ سماج کے چار طبقے ہیں، جس میں ایک وہ ہے جو سب سے بلند ہے، جو سر سے پیدائش ہوئی، جس کی سر سے پیدائش ہوئی ہے، اسی کو صرف حق حاصل ہے کہ علم حاصل کرے. دوسرا طبقہ وہ ہے کہ جس کی پیٹ سے پیدائش ہوئی ہے، وہ صرف تجارت کر سکتا ہے. پھر ایک طبقہ سماج کا وہ ہے کہ جس کی پیدائش ہاتھوں سے ہوئی ہے، لہذا اس کا کام صرف فوج میں اور اس کا کام صرف حفاظت کرنا ہے، اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا کام نہیں کر سکتا. اور سب سے نچلا اور پست طبقہ وہ ہے کہ جو پیر سے پیدا ہوا ہے، جو پیر سے پیدا ہوا ہے. آج بھی مصیبت بنی ہوئی ہے، ہر طرف
इस कुएं से पानी लीजिए, उस कुएं से न लीजिए, इस जगह इबादत के लिए जाइए उस जगह ना जाइए, आपका साया भी ना पड़ना पाए वरना हम नजीस हो जाएंगे, एक आफत मची हुई है। तो वो कौन है जिनके लिए कहा जाता है कि पैरों से पैदा हो गए, लिहाजा क्योंकि पैर सबसे पस्त होते हैं लिहाजा उनको जितने भी पस्त काम है वो उनको दिए जाएंगे, जितने भी जलील किस्म के काम है सब उनको दिए जाएंगे क्योंकि वो पैरों से पैदा हो रहे हैं। लेकिन एक हकीकत सब भूल गए, बहुत तवज्जो है, बहुत बाजमा है, एक हकीकत भूल गए कि जो पैरों से पैदा हुआ उसको कहा सबसे पस्त है, सबसे जलील है, सबसे कमतर है, जो सर से पैदा हुआ वो सबसे बुलंद है, वो सबसे बुलंद है। मगर एक बहुत बड़ी हकीकत भूल गए कि सर को जो बुलंदी हासिल है वो पैरों ही की वजह से हासिल है, सर को जो बुलंदी हासिल है वो पैरों ही की वजह से हासिल है। अगर पैर कमजोर हो तो ये सर जमीन पर नजर आएगा, एक सलवार में से नजर आएगा। मजहब की बुनियाद इसी पर है, मजहब की बुनियादी इसी के ऊपर है कि कोई सर से पैदा हुआ है तो कोई पेट से पैदा हुआ है तो कोई हाथों से पैदा हुआ है तो कोई पैरों से पैदा हुआ है। इल्म सिर्फ वही हासिल कर सकते हैं जो सर से पैदा हुए, जो समाज का सबसे बड़ा तबका है, सबसे अहम, सिर्फ उसी को इल्म हासिल करने की इजाजत है, समाज के और तबकात को इल्म हासिल करने की इजाजत नहीं है मजहबी तौर पर। इसी तरह से ईसाइयत में भी, अब यहां पर जाहिर का नाम लिया जा सकता है, ईसाइयत में भी यही नजरिया है, ईसाइयत में भी यही नजरिया है कि जो बड़ा मजहबी तबका है, जो बुलंद मजहबी तबका है, सिर्फ वही इल्म हासिल कर सकते हैं, अवाम को इल्म हासिल करने की इजाजत मजहबी तौर पर नहीं है। पब्लिक ने जो इल्म हासिल किया मजहब से बगावत करके इल्म हासिल किया, वहां जो पब्लिक इल्म हासिल कर रही है मजहब से बगावत है वो, वरना मजहबी तौर पर सिर्फ जो मजहबी तबका है बुलंद तरीन सिर्फ उसी को इल्म हासिल करने की इजाजत है, बाकी अवाम तक इल्म नहीं पहुंचना चाहिए और अवाम को इल्म हासिल करने की इजाजत मजहबी तौर पर नहीं है। बहुत तवज्जो चाहूंगा, बहुत तवज्जो चाहूंगा। तो दूसरे मजहब में हमको क्या मिलेगा कि सिर्फ एक तबका जो सबसे बुलंद है वही इल्म हासिल कर सकता है, और कोशिश यह है कि अवाम तक इल्म ना पहुंचे, कोशिश यह है कि पब्लिक तक इल्म ना पहुंचे। ये क्यों? पूरी तवज्जो है, ये काहे के लिए? क्योंकि इल्म है नूर, क्योंकि इल्म है रोशनी और जिहालत है अंधेरा, जिहालत है जुल्मत। लिहाजा उनकी कोशिश ये कि इल्म का नूर न फैलने पाए, अवाम तक इल्म न पहुंचने पाए। मगर इस्लाम का क्या हुक्म? पूरी तवज्जो, इस्लाम का क्या हुक्म है कि तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ले मुस्लिमिन व मुस्लिमा, हर मुसलमान मर्द के ऊपर, हर मुसलमान औरत के ऊपर इल्म का हासिल करना लाजिम व वाजिब। लेकिन इस्लाम की कोशिश कि समाज के हर तबके तक इल्म पहुंचे, और दूसरे मजहबों में ये कोशिश कि अवाम जाहिल रहे, अवाम तक इल्म न पहुंचने पाए। इसका सबब क्या है? मैंने अर्ज किया आपके सामने कि इल्म है नूर, इल्म है रोशनी, जिहालत है अंधेरा, जिहालत है जुल्मत। अंधेरे में अंदाजा नहीं होता कि किधर हुस्न है किधर बदसूरती, अंधेरे में अंदाजा नहीं होता कि किधर हसीन खद्दो खाल है किधर करी खद्दो खाल है, अंधेरे में अंदाजा नहीं होता कि हीरा किधर है और पत्थर किधर है। लिहाजा जिन मजहबों को, पूरी तवज्जो, जिन मजहबों को अपनी बदसूरती का अंदाजा था,
جن مذہبوں کو اپنی بدصورتی کا اندازہ تھا، ان کی پوری پوری کوشش تھی کہ علم کا نور پھیلنے نہ پائے، کیونکہ ادھر علم کا نور پھیلے گا ادھر دنیا پر ان کی بدصورتی واضح ہو جائے گی۔ لیکن اسلام کو اپنے حسن پر اتنا بھروسہ ہے، اپنی خوبصورتی پر اتنا ناز ہے کہ اسلام کی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ علم پھیلے، کیونکہ جتنا علم کا نور پھیلتا جائے گا اسلام کا حسن دنیا پر واضح ہوتا چلا جائے گا۔ ایک صلوات پڑھنا عوام نہیں، اب دلیل بھی دی جائے، ثبوت بھی پیش کیا جائے۔ ظاہر کہ اب بہت تفصیلی ظاہر کہ گفتگو نہیں ہو سکتی، تاخیر ہو گئی ہے، لیکن بہرحال تھوڑی سی گفتگو کرنا اسی موضوع کے اوپر۔ آپ دیکھیں کہ یہاں کیا ہے اسلام میں، قرآن مجید میں، کہ جناب آدم کو علم کی بنیاد کے اوپر نعمت ملی، فرشتوں کو جو برتری حاصل ہوئی وہ علم کی بنیاد۔ اب آج کی بائبل میں دیکھ لیجیے، آج کی انجیل میں دیکھ لیجئے، وہاں کیا لکھا ہوا جناب آدم کے سلسلے میں کہ جناب آدم کو منع تھا درخت سے پھل نہ کھائیں، درخت سے پھل نہ کھائیں، کیونکہ وہ درخت جو تھا وہ علم کا درخت تھا، وہ درخت علم کا درخت تھا، اور اللہ نہیں چاہتا تھا کہ آدم تک علم پہنچے۔ یہ آج کی بائبل میں موجود، آج کی بائبل میں موجود ہے کہ اللہ نہیں چاہتا تھا کہ آدم تک علم پہنچے، لہذا منع کیا تھا کہ دیکھو ہرگز ہرگز اس درخت سے پھل نہ کھانا، اللہ نہیں چاہتا تھا کہ آدم تک علم پہنچے، آدم بھی عالم بنے۔ لیکن جب حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جناب آدم نے علم کے درخت سے پھل نوش کر لیا تو علم ان تک بھی پہنچ گیا، تو اب بائبل لکھ رہی ہے کہ اب اللہ کو آدم سے حسد ہو گیا، اللہ کو آدم سے حسد ہو گیا کیونکہ ان تک بھی علم پہنچ گیا۔ اب آج کی بائبل میں آج کا جوان پوچھتا ہے یہ کون سا اللہ ہے، آج کے جوان عیسائی پوچھتا ہے کہ کیسا اللہ ہے کہ جو نہیں چاہتا تھا کہ انسانوں تک علم پہنچے، جو نہیں چاہتا تھا آدم تک علم پہنچے، یادو بنا کر دیا تھا کہ دیکھو علم حاصل نہ کرنا۔ تو آج کی بائبل میں ایک فٹ نوٹ ہوتا ہے، آج کی بائبل میں نیچے ایک تبصرہ ہوتا ہے، جب نوجوان آج کا عیسائی اعتراض کرتا ہے کہ کیسا اللہ کہ جو علم حاصل کرنے سے منع کر رہا ہے، تو اب یہ فٹ نوٹ نیچے ہوتا ہے کہ دراصل انسان کی فطرت ہے، انسان کا نیچر یہ ہے کہ جس چیز سے منع کیا جائے وہی حاصل کرتا ہے، ضد میں آ کر جس چیز سے روکا جائے وہی کام کرتا ہے ضد میں آ کر۔ تو اللہ کی مصلحت یہ تھی، اس لیے روکا تھا تاکہ آدم ضد میں آ کر علم حاصل کرے۔ تو میں پوچھتا ہوں کہ صرف علم ہی کے سلسلے میں اللہ نے انداز کو اختیار کیا؟ ارے ہر حکم کے سلسلے میں یہی انداز اختیار کرنا چاہیے کہ جس چیز سے روکنا ہو اس کا حکم دیا جاتا تاکہ ضد میں آ کر نہ کرے۔ بہت توجہ ہے، یہ واقعہ کسی لطیفے کی کتاب میں تو ہو سکتا ہے، الہی کتاب میں نہیں ہو سکتا۔ اب پتہ نہیں لطیفہ ہے کہ واقعہ ہے، بار سنا ہوا ہے کہ ایک صاحب ڈوب رہے تھے، ایک صاحب ادھر سے گزرے تو انہوں نے کہا بھائی ڈوب رہے ہیں تو ان کو بچایا جائے۔ تو جیسے وہ قریب پہنچے، وہ ڈوب رہے ہیں، وہ کہ لاؤ مجھے اپنا ہاتھ دو تاکہ میں تمہیں نکال لوں۔ اب یہ لاکھ کہہ رہے ہیں اسے کہ ہاتھ دو، وہ ہاتھ اپنا دے ہی نہیں رہا ہے، ڈوب رہا ہے مگر اپنا ہاتھ نہیں دے رہا ہے۔ ایک صاحب وہاں پہنچ گئے تو اس کو پہچانتے جو ڈوب رہا تھا، کہا اس سے یہ نہ کہو کہ ہاتھ دو کیونکہ اس نے کبھی کوئی چیز دی ہی نہیں ہے، اس سے یہ کہو کہ میرا ہاتھ لو
तो वो तुम्हारा हाथ पकड़ेगा और बच जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि वाकया किसी लतीफे की किताब में तो हो सकता है, किसी इलाही किताब में नहीं हो सकता। सलवात भेज दे बना। एक सलवात बुलंद आवाज से पर मोहम्मद है। और यहां कुरान ऐलान कर रहा है, अल्लमा आदम अलस्मा कुल्लहा, हमने आदम को तमाम अस्मा का इल्म दे दिया था, और इल्म ही की बुनियाद पर फरिश्तों पर मलाइका पर बर्तरी हासिल हुई। अब सुनिए, बस यहीं से रुख देना है, पूरी तवज्जो चाहूंगा, यहीं से रुख देना है। अब ये जनाबे आदम तरके औला हुआ, जमीन के ऊपर आ गए। जनाबे आदम कहीं उतरे, जनाबे हव्वा कहीं और उतरी। अब जनाबे आदम ने फिराक हव्वा में गिरिया करना शुरू किया, रोना शुरू किया। तवज्जो रहे, गिरिया करना शुरू किया, रोना शुरू किया। जिब्रील नाजिल हुए, ए आदम आप क्यों रो रहे हैं, क्यों गिरिया कर रहे हैं? ए जिब्रील ये बताइए मेरी हव्वा कहां है? ये कौन है आदम जिनको मलाइका पा इल्म की बुनियाद पर बर्तरी मिली? अरे तवज्जो रहे, ए जिब्रील ये बताइए मेरी हव्वा कहां है? जिब्रील ने रहनुमाई की, जनाबे आदम की रहनुमाई की, हव्वा तक पहुंचाया जिब्रील ने। अरे तवज्जो रहे, जनाबे जिब्रील ने जनाबे आदम की रहनुमाई की। ये आदम है जो जिब्रील से पूछ रहे हैं कि मेरी हव्वा कहां है? अब सुनिए वाकया, कूफे का मिंबर है, मौला अली मिंबर पर तशरीफ फरमा है, दावा है सलूनी सलूनी। अरे तवज्जो, जो पूछना है पूछो, जो पूछना है पूछो, कब निश्चय के मुझे खो दो, मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों से वाकिफ हूं। मौला ने दावा फरमाया, मजमे से एक शख्स उठा, वो वाकया याद रहे जनाबे आदम वाला। जनाबे आदम ने जिब्रील से पूछा, ए जिब्रील ये बताइए मेरी हव्वा कहां है? जिब्रील ने रहनुमाई की आदम की। यहां एक शख्स बुलंद हुआ, जैसे ही मौला ने दावा किया कि जो कुछ पूछना है पूछो, एक शख्स बुलंद होता है, या अली मेरा सवाल है। क्या क्या सवाल है? क्या या अली ये बताइए इसमें जिब्रील कहां है? अरे तवज्जो, बहुत तवज्जो चाहूंगा। वहां आदम जिब्रील से पूछ रहे हैं, ए जिब्रील मेरी हव्वा कहां है? वहां जिब्रील आदम की रहनुमाई कर रहे हैं, या एक शख्स मजमे से बुलंद होकर कहता है, ए अली ये बताइए जिब्रील कहां है? इस वक्त जिब्रील कहां है? तारीख गवाह है, आसमान को देखा, जमीन को देखा, मशरिक में देखा, मगरिब में देखा, शुमाल में देखा, जुनूब में देखा। उसके बाद फरमाते हैं कि मैंने पूरी कायनात पर निगाह डाल ली, पूरी कायनात पर निगाह डाल ली, पूरी कायनात में जिब्रील कहीं नजर नहीं आ रहे हैं, जिब्रील कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। लिहाजा या जिब्रील मैं हो सकता हूं या तू, या जिब्रील मैं हो सकता हूं या तू, और क्योंकि मैं अली हूं लिहाजा तेरे अलावा कोई जिब्रील नहीं। एक सलवात भेज दे बंदावा। तवज्जो रे, तेरे अलावा कोई जिब्रील नहीं। सुनिए वाकया, यहां पर खत्म नहीं हो रहा वाकया। जिस शख्स ने जवाब दिया था, जिस शख्स ने सवाल किया था, मौला ने जिसको जवाब दिया, अब रिवायत कहती है कि जैसे ही मौला ने फरमाया कि जिब्रील तू है, जिब्रील तू है, तो पूछने वाला फिजा में बुलंद हुआ। अरे तवज्जो रहे, फिजा में बुलंद हुआ, और इतना बुलंद हुआ कि मस्जिद की छत तक पहुंचा,
मस्जिद की छत को शिगाफ्ता किया, मस्जिद के शिगाफ से बाहर निकला, वो शिगाफ फिर बंद हो गया, क्योंकि ये भी तो साबित करना था कि मैं ही जिब्रील हूं। अरे तवज्जो रहे, क्योंकि दुनिया में तो होता रहता है ऐसा कि किसी को सवाल याद करा दिया कि देखो इस तरह से पूछ लेना। एक साहब जो बहुत मशहूर है टीवी पर, मौलवी में कुरान, मौलवी में इस्लाम, पता नहीं क्या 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 उनको अलकाबात दिए जाते हैं, उनके बारे में मालूम साहब बहुत बड़े आलिम है, और इधर सवाल उधर फरफर जवाब, इधर सवाल उधर फरफर जवाब। उन्हीं के एक रिश्तेदार ने मुंबई में बताया कि सब सेटिंग से होता है, सब सेटिंग से होता है। पहले ही मजने में कुछ लोगों को सवाल याद करा दिए जाते हैं और ये पहले से जवाब याद कर लेते हैं। वो पूछता है ये फरफर जवाब दे देते हैं, लोग बड़ा रो बैठ जाता है, बड़ा आलिम है, और कभी ये इधर इधर का सवाल हो गया तो फिर हकलाने लगते हैं, फिर उनके पास जवाब नहीं होता। लिहाजा लोगों ने मिसाल पेश की कि किसी ने फोन के ऊपर पूछ लिया कि ये बताइए कि जब रसूलुल्लाह की चार बेटियां थीं तो मैदाने मुबाहला में एक ही को क्यों ले गए थे, एक ही को क्यों ले गए थे, तो जाहिर जवाब तो था नहीं उनके पास। कहने लगे मुबाहला हुआ ही नहीं था, उनका मुबाहला हुआ नहीं था, मगर मैदाने मुबाहला में गए तो थे, गए तो थे, तो एक को ले गए, बकिया को छोड़ दिया। तो अब लोग बताते जवाब का हो सकता है कहीं शॉपिंग वापिंग के लिए चली गई हो, एक सलवार भेज दे बरन आवाज, एक सलवार बरन आवाज पर मोहम्मद। बहुत तवज्जो रहे। तो हो सकता है कि अगर ये जो जिस शख्स ने सवाल किया, जिस शख्स ने सवाल किया वो आया था मस्जिद के दरवाजे से, आया था मस्जिद के दरवाजे से, तो वापस भी मस्जिद ही के दरवाजे से जाना चाहिए था। लेकिन आया मस्जिद के दरवाजे से, जब सवाल खत्म हुआ, मौला ने जवाब दे दिया, तो फिजा में बुलंद हुआ और मस्जिद की छत को शिगाफ्ता किया और शिगाफ से निकला, क्योंकि दुनिया की जबान है, कोई भी कह सकता था कि शायद अली ने पहले से सिखा दिया हो कि देखो मुझसे इस तरह से सवाल कर लेना, मैं इस तरह से जवाब दूंगा, लिहाजा ये भी तो साबित हो कि मैं ही जिब्रील हूं। या शायद दुनिया को ये बताना चाहते हो, क्योंकि रिवायत कहती है कि छत को शिगाफ्ता किया, छत के शिगाफ से बाहर निकला, शिगाफ फिर बंद हुआ, तो शायद दुनिया को ये बताना मकसूद हो कि जब शागिर्द में इतनी ताकत है कि मस्जिद की छत को शिगाफ्ता कर दे, तो अगर उस्ताद काबे के करीब पहुंच रहा है और दीवार काबा में शिगाफ पैदा हो गया तो ताज्जुब ना करना, सलवात भेज दे बरन आवाज। पांच मिनट और लेना आप हजरात के, और मैंने कहा संजीदा मौजू है, बीच में वाक्य आ गया, संजीदा मौजू है, पर चंद मिनट में और अर्ज करना आपके सामने कि आप देखें कि मौला का ये कौल आपने हजार बार सुना होगा कि सलूनी सलूनी कबल अन तफ़क़दू, जो कुछ पूछना है पूछो कबल इसके कि तुम मुझे खो दो, और मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्तों से वापस। मैंने कहा संजीदा मौजू है एक आलिम शख्सियत के लिए के सारे सवाब की मजलिस से, लिहाजा इल्म मौजू है, उसी मुनासिबत से अर्ज कर रहा हूं, पूरी तवज्जो है। यहां पर हो सकता है कभी किसी बच्चे और किसी जवान के जहन में बात आई हो कि मौला ये फरमा रहे हैं कि जमीन के बारे में कम जानता हूं, आसमान के बारे में ज्यादा जानता हूं। मौला का क्या कौल है कि जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों से वाकिफ हूं, जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों से वाकिफ हूं। तो किसी बच्चे जवान के जहन में गलतफहमी पैदा हो सकती है,
कि शायद मौला ये बता रहे हैं कि जमीन के बारे में कम जानता हूं, आसमानों के बारे में ज्यादा जानता हूं। नहीं, ये बात नहीं है। फिर इस हकीकत की तरफ इशारा कर रहे हैं मौला कि जमीन के रास्ते हैं महदूद। अरे तवज्जो रहे, जमीन के रास्ते हैं महदूद और आसमान के रास्ते हैं लामहदूद। जमीन के बारे में अपनी कम इल्मी का ऐलान नहीं है, तवज्जो रहे, क्योंकि जमीन के रास्ते हैं महदूद तो उसी मुनासिबत से इल्म भी महदूद है और आसमान के रास्ते लामहदूद उन्हीं उसी मुनासिबत से अली का इल्म भी लामहदूद है। एक सलवात भेजे नाराज नहीं नहीं हो सकता है, अभी बात वाजे ना हुई हो तो दूसरी मिसाल पेश कर दी जाए। हम तकरीबन 12-13 साल तकरीबन कुंभ में रहे। कुंभ जो है वो जिस वक्त हम लोग गए थे काफी छोटा शहर था, 2-2.5 लाख की आबादी थी। अब तो ज़ाहिर बढ़ गया वो तकरीबन 12-14 लाख की आबादी हो गई है, लेकिन जिस जमाने में हम लोग पढ़ने के लिए गए थे तो सिर्फ उसकी 2-2.5 लाख की आबादी, छोटा था शहर। तो छोटे से शहर में अगर कोई, बहुत तवज्जो है मिसाल के तौर, बहुत तवज्जो है, बस बात को मुकम्मल कर रहा हूँ। छोटे से शहर में अगर कोई 12-15 साल रहे छोटे से शहर, तो शहर के हर रास्ते से वाकिफ हो जाएगा, शहर के हर रास्ते से वाकिफ हो जाएगा। तो कुंभ छोटा सा शहर, हर रास्ते से वाकिफ, हर रास्ते से वाकिफ, मगर वतन है लखनऊ, रहने वाला लखनऊ का, बसने वाला लखनऊ का, पैदाइश लखनऊ की। अगर कोई मुझसे ये पूछे कि आप कुंभ के रास्तों से ज्यादा वाकिफ हैं या लखनऊ के रास्तों से ज्यादा वाकिफ हैं, तो अगर जो कुंभ के तमाम रास्तों से वाकिफ, मगर मेरा फितरी जवाब ये होगा कि अगर पूछना है तो लखनऊ के बारे में पूछो, क्योंकि रहने वाला यहीं का, बसने वाला यहीं का, वतन मेरा यही है। तो शायद शायद मौला अली दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि देखो जमीन पर आ तो गया हूं, मगर रहने वाला आसमान की बुलंदियों का हूं। अगर पूछना है तो आसमानों के बारे में पूछो। सलवात मोहम्मद, एक सलवात बुलंद आवाज पर मोहम्मद। बस 2 मिनट और लेना है फसाद के साथ, नहीं बच्चे और जवान माशाल्लाह यहां मौजूद है, लिहाजा एक वाकया 2 मिनट के अंदर के बाद आप देखें। अब इल्म का तस्करा हो रहा है उसी मुनासिबत से, 1400 साल पहले का तस्वीर कीजिए, 1400 साल पहले, आज का तस्वीर नहीं, 1400 साल पहले जब तक कोई साइंस का नाम जानता था ना, हल्की सी इल्म में तरक्की हुई थी, कोई जानता तक नहीं था कि साइंस क्या चीज है और तरक्की क्या चीज है। उस जमाने मौला अली से सवाल हुआ है, बस मैंने कहा 2 मिनट लेना है। मौला अली से सवाल, एक शख्स आता है, बच्चों जवानों के लिए, बुजुर्ग तो पहले से जानते हैं, एक शख्स आता, या अली एक मुश्किल में मुब्तला हूं, आप है मुश्किल कुशा, आप मेरी मुश्किल को हल कीजिए। कहा क्या मुश्किल है? कहा मैंने एक काम के लिए नजर मानी कि मेरा अगर ये काम हो जाए तो मैं हाथी के वजन के बराबर गेहूं अल्लाह की राह में खैरात करूंगा। मेरा वो काम पूरा हो गया है, अब मुझे अपनी ये नजर पूरी करना है, मन्नत पूरी करना है। तो मौला ने पूछा मुश्किल क्या पेश आ रही, मुश्किल क्या पेश आ रही? कहा या अली मुश्किल ये पेश आ रही है कि पूरा अरब घूम आया, पूरी तवज्जो रहे, पूरा अरब घूम आया, इतनी बड़ी तराजू कहीं नहीं मिली कि जिसमें हाथी को तोल कर उसका वजन मालूम करता, क्योंकि मेरी नजर क्या है कि हाथी के वजन के बराबर गेहूं अल्लाह की राह में खैरात करूंगा। अब हाथी का वजन कैसे मालूम हो, हाथी का वजन कैसे मालूम हो? अच्छा आज के जमाने में तो बड़ा आसान है, अभी आप अगर हाईवे पर निकले, किसी भी सड़क पर निकले तो आपको जगह जगह बोर्ड मिलेगा, बोर्ड मिलेगा धर्म काटा, धर्म काटे का बोर्ड मिलेगा। धर्म काटा क्या चीज है? मालूम ट्रक में सामान के आप वहां पर तुलवा लीजिए,
तो उस जमाने में 1400 साल पहले कोई धर्म काटा तो मौजूद था नहीं कि हाथी को उस पर खड़ा कर दिया जाता और हाथी का वजन मालूम हो जाता। वो कह रहा है कि पूरे अरब में कोई इतनी बड़ी तराजू नहीं मिली कि जिसमें हाथी को तोला जाता। मौला ने कहा बहुत आसान हल है, अरे तवज्जो, बहुत आसान हल है। उसने हैरत से कहा या अली बड़ों बड़ों से पूछ लिया, कोई हल नहीं बता सका, और आप कह रहे हैं कि बहुत आसान हल है। कहां बहुत आसान हल है, अरे किसी तालाब में किसी दरिया में एक बड़ी सी किश्ती डालो, अरे तवज्जो रहे, 1400 साल पहले जमा, एक बड़ी सी किश्ती डाल दो और उसके ऊपर हाथी को सवार करो। जब हाथी उस किश्ती पर सवार होगा तो हाथी के बोझ से वो किश्ती पानी में कुछ डूबेगी, पानी में कुछ दबेगी। जब हाथी के बोझ से वो किश्ती पानी में डूबे तो जहां तक डूबे वहां निशान लगा लो, फिर हाथी को उतार कर गेहूं लादना शुरू करो। जब गेहूं के बोझ से वो किश्ती डूब कर उसी निशान तक पहुंच जाए तो अब जितना हाथी का वजन था वही गेहूं का वजन होगा। सलवात नमाज़ मोहम्मद, सलवात बुलंद आवाज पर मोहम्मद। इल्म नूर है, जिहालत अंधेरा है। लिहाजा जो जिहालत के सफीर थे, जो जिहालत के नुमाइंदे थे, उनकी ये कोशिश रही कि इल्म की शमे बुझ जाए। एक आलिम के सारे सवाब की मजलिस जो पैगाम अहले बैत को, इल्म अहले बैत को सारी दुनिया में फैलाता, इसकी पूरी जिंदगी खिदमत अहले बैत में बसर हो गई, अहले बैत के इल्म को और उनके फजाइल को, उनके कमालात को, उनके सिफात को दुनिया तक पहुंचाने में जिसने पूरी जिंदगी बसर कर, दुश्मनी अहले बैत से काहे के लिए थी, क्योंकि उनके इल्म की रोशनी में इनकी जहालत दुनिया पर बाज़ू हुई जा रही थी। वो नहीं चाहते थे कि ये इल्म की रोशनियां, ये इल्म के चराग जलते रहे, वरना इस इल्म की रोशनी में लोग उनकी जहालत को समझ लेंगे। लिहाजा कोशिश ये थी कि ये इल्म की शमे बुझ जाएं। यही वजह है कि कर्बला का मैदान है, आका हुसैन है, छोटे छोटे बच्चे जो 3 दिन की भूख और प्यास से तड़प रहे। कौन सा ऐसा जुल्म है जो आका पर ना हो गया। पूरी तारीख अंबिया एक तरह, हजारों बरस की तारीख एक तरह, और कर्बला के एक दोपहर एक तरह। हर मसायब के ऊपर भारी है वो कर्बला का एक दिन। कौन सा ऐसा जुल्म था जो वहां न तोड़ दिया गया हो, कौन सा ऐसा सितम था। हाँ, अंबिया पर भी जुल्म हुए, रसूलों पर भी जुल्म हुए, मगर हमने कहीं यही नहीं देखा कि कोई 3 दिन का भूखा और प्यासा भी हो। ये नहीं देखा कि छोटे छोटे बच्चे उसके सामने जमा किए जा रहे हो। ये नहीं देखा कि कड़ियल जवान का वो लाशा उठा रहा हो। ये नहीं देखा कि भतीजे की लाश इस तरह से ला रहा हो कि सीने से सीना मिला हुआ, पैर जमीन पर खत देते हुए, और फिर वो तारीख इंसानियत का वो मंजर के एक बूढ़ा बाप एक नन्हे से बच्चे को हाथों पर लिए हुए कि जो 3 दिन की भूख और प्यास से तड़प रहा है। ए फौज जफाकार, अगर मैं तुम्हारी निगाह में गुनाहगार हूँ तो इस नन्हे से बच्चे की क्या खता है। अरे ये क्यों प्यासा है, तो अब दुनिया ने मंजर देखा कि नन्ना सा गला है और 3 भाल का तीर। बाद जाकरीन कहते हैं कि अली असगर का गला छिद गया। बाद जाकरीन पढ़ते हैं अली असगर का गला तीर से छिद गया, मगर मैं कैसे मानूं, अगर 1 भाल का तीर होता तो गला छिद गया होता, 3 भाल का तीर था, नन्ना सा गला छिदा नहीं था, अली असगर तबाह हो गए थे।
इसीलिए जब माँ की आगोश में अली असगर की लाश पहुंची है तो माँ ने से एक ही जुमला कहा था, अब मिसल कायुन है ए मेरे लार अली असगर, क्या तेरे ऐसे नन्हे बच्चे भी जबा कर दिए जाते हैं। लेकिन अभी जुल्म के तरकश में तीर बाकी थे, खेमों में आग लगा दी जाती है, बीबियां गिरफ्तार हो रही हैं, बाजू में रस्सियां बांधी जाती हैं। हाँ बड़ा मजमा था, तसल्ली देने वालों का मजमा था, दिलासा देने वालों का मजमा था, इंतहाई एहतराम से जनाजा उठा, इंतहाई एहतराम से तदफीन हो गई, हजारों लोग तसल्ली के लिए मौजूद, आकर करबला का मंजर देखो, बाजुओं में रस्सियां बंधी हुई है। अरे शिव्र करीब आया, तुम सबको सवार होना है, देखो ये ऊंट मौजूद है, तुम सबको सवार होना है। जनाब ज़ैनब कुरसू फरमाती है कि देखो हमारे करीब नाना, हमारे करीब नाना, हम सब एक दूसरे को सवार कर देंगे। जनाब ज़ैनब कुरसूम ने तमाम बीबियों को सवार किया। अब तारीख कहती है सिर्फ जनाब ज़ैनब कुरसूम मौजूद है। जनाब ज़ैनब ने जनाब कुरसूम को सवार करवाया। अब मैदान में अकेली जनाब ज़ैनब, कभी दाएं तरफ देखती है, कभी बाएं तरफ देखती है, शहजादी किसको ढूंढ रही है, किसको तलाश कर रही है, तो शायद जवाब दे, अरे कहीं अब्बास नजर आ जाए, कहीं अली अकबर नजर आ जाए। चारों तरफ हसरत से देख रही है ये मंजर जो चौथे इमाम ने देखा। अरे लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़े, ए फूफी अम्मा अगर चचा पास मौजूद नहीं, ए फूफी अम्मा अगर भैया अली अकबर मौजूद नहीं, तो ये आपका भतीजा ज़ैनुल आबदीन मौजूद है, मैं आपको सवार करवाऊंगा, मैं आपको सवार करवाऊंगा। अज़ादारों बीमार इमाम घुटने मोड़ कर करबला की जमीन पर बैठ गया। जनाब ज़ैनब सवार तो हो गई, मगर रिवायत कहती है बीमार इमाम मुंह के भर करबला की जमीन पर गिरा। अदादारों मुझे एक मिनट और चाहता हूँ। अब आखिर में शिव ने ढूंढना शुरू किया, सकीना नजर नहीं आ रही है, सकीना नजर नहीं आ रही है, तलाश करता हुआ निकला, सकीना नजर नहीं आई। किसी ने कहा हमने एक बच्ची को एक नशेब की तरफ जाते देखा, वो मलूम समझ गया कि बच्ची कहाँ हो सकती है। उस नशेब में पहुंचा, ना हुसैन का बेसर का लाशा पड़ा हुआ, देखा बच्ची सीने से लिपटी हुई सो रही है। मलूर करीब पहुंचा, वो जुल्म किया, बच्ची ने तड़प कर लाश को छोड़ दिया। पता आखिरी दो तीन जुमले, अब शिव कह रहा है ए सकीना तुम्हें सवार होना है, काफला रवाना होने वाला है, जल्दी से चलकर सवार हो जाओ। बच्ची कह रही है ए शिव मुझे यही छोड़ दे, ए शिव मुझे यही छोड़ दे। उधर शिव का इसरार के सवार होना है, उधर बच्ची इसरार कर रही मुझे यही छोड़ दे। आखिर में वो मलून भी पूछने पर मजबूर हुआ, ए सकीना इतना बता दो कि जंगल में सहरा में जहाँ सिवाय लाशों के और कुछ मौजूद नहीं, अरे तुम अकेले रहकर क्या करोगी। तो उस बच्ची ने जवाब दिया ए शिव मैंने अपने बाबा से सुना है कि एक सहाबी रसूल अबू जर थे, एक सहरा में जब उनका इंतकाल हो गया तो उनके साथ एक छोटी सी बच्ची थी, बच्ची इतनी कमसीन थी, न बाप को कफन दे सकती थी, न बाप को दफन कर सकती थी। तो उसने तरीका ये इख्तियार किया कि काफलों के रास्ते पर जाकर बैठ गई थी और आने जाने वालों से फरियाद करती थी कि सहाबी रसूल की लाश जंगल में बेगुस्ल कफन पड़ी हुई है, अगर कोई रसूल का चाहने वाला हो तो सहाबी रसूल को दफन कर दे। ए शेवर मैं भी काफले के रास्ते पर जाकर बैठ जाऊंगी, आने जाने वालों से फरियाद करोगी, नवास ए रसूल का लाशा सहरों में बेगुस्ल कफन पड़ा हुआ, अगर कोई कलिमा गो हो नवास ए रसूल। सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमु अय्यमन क़लबिन यनक़लिबून अला लअनतुल्लाहि अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। गुजारिश एक मरतबा सूरह हम्द
تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر خطیب اکبر جناب مولانا مرزا محمد اطہر صاحب قبلہ اعلی مقامہ کے روح پر سوار فرمایا۔